इसके बाद दोनों दिक्कत ठीक है, डाल दूंगी इंस्टाग्राम स्टोरी पे। इंस्टाग्राम स्टोरी पे या व्हाट्सएप के स्टोरी पे। मैं कहाँ की शादी आप क्या झूठ बात बोलते हैं? पसंद नहीं आया, हम लोग भी लड़का देखते इनको पसंद नहीं आया। अच्छा तो सारी महाभारत है शादी करना। अच्छा, वहाँ जा रहे हैं ज्वेलरी लेने, फिर ये लाखों रुपए निकलता है, इससे निकलता है पैसे। अच्छा, मैं फिर क्या घर में कुछ सत्संग वगैरह रखे हैं क्या? पापा का है, भाई का है, घर में कुछ सत्संग वगैरह रखे हैं? ऊपर से ऑफिस वाले लोग महाभारत कर रखते हैं, वो तो और भड़क जाती है ऑफिस वालों पे, और तो लड़ने लगे वो कि ज्वेलरी आप खरीद, एक तो पैसा हमारा लग रहा है फिर भी ज्वेलरी नहीं खरीद रहे, हम ज्वेलरी खरीदना है, साड़ी खरीदना है, ये खरीदना